सैमसंग की वॉशिंग मशीन चेक करने के लिए आए हैं। इसमें कस्टमर का कहना है पानी नहीं ले रहा है। चालू किए हैं, अभी ये बेड सेंस कर रहा है मशीन। इसके बाद हमारा पानी लेने के लिए टाइमिंग बताएगा। देखिए पानी का मोटर तो ऑन हो गया, पानी नहीं ले रहा है। नल चालू करके देख लेते हैं, नल बंद तो नहीं है। नहीं, नल ऑन है हमारा। चलिए इसको पीछे से खोल के देख लेते हैं, इसके अंदर से पानी आ रहा है कि नहीं आ रहा है। नल बंद करेंगे, यहाँ से खोलेंगे, टैप को खोल लेंगे। ये देखिए टैप को खोल लिए हैं। इसके अंदर देखते क्या कचरा वगैरह फंसा है। जाली तो क्लीन ही लग रही है, और इसको एक बार चेक कर लेते हैं पानी आ रहा है कि नहीं। टैप से पानी आ रहा है, वापस इसमें लगा के टाइट करके देखते हैं। नल चालू करेंगे, कोई रिस्पांस नहीं है, जैसे का तैसा ही है। चलिए खोल के देखते हैं इसके अंदर से। चलिए इसका बैक कवर खोल के देख लेते हैं। दो स्क्रू यहाँ लगे रहते हैं, इसको भी खोल लेंगे। ये हमारा डबल वाल वाला मोटर लगा हुआ है इसमें। चलिए देखते हैं किस पे सप्लाई आ रही है, किस पे नहीं आ रही है। ऑन करेंगे और मीटर से वोल्टेज चेक करेंगे। ये देखिए हम इसका जो है रेजिस्टेंस चेक करेंगे। पहले ये वाले मोटर को चेक करेंगे। इस पे देखिए हमारा कोई जो है ओम शो नहीं हो रहा है, लेकिन जबकि यहाँ दूसरे वाले मोटर पे चेक कर रहे हैं, इस पे देखिए हमारा ओम्स आ रहा है 5.18 किलो ओम्स आ रहा है। लेकिन हमारे फर्स्ट वाले मोटर पे जो स्प्रे वाश सुपर स्पीड के लिए बना हुआ है, उस मोटर पे कोई रेजिस्टेंस नहीं आ रहा है, पानी भी नहीं ले रहा है। इसी वजह से ये मोटर हम चेंज करेंगे और हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। इसका इनलेट मोटर चेंज कर दिए हैं। इनलेट मोटर चेंज करने के बाद अब इसको जो है चालू किए हैं, और ये देखिए चालू हो गया है। अब सेंस कर रहा है टाइमिंग बेट, और अब इसके बाद जो है पानी उठाएगा। देखिए बंद हो गया और ये पानी लेना स्टार्ट हो गया, और हमारे मशीन फर्स्ट क्लास ओके है।